हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम सैफी, आपका दोस्त, और लेकर आया लेटेस्ट वीडियो। दोस्तों ये आज हमारे पास एक बाइक आई है, रॉयल एनफील्ड 350 सीसी। दोस्तों 2009 मॉडल है। दोस्तों इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है, ये बाइक चल तो रही है लेकिन आवाज़ कर रही है कट कट की, जैसे चैन लॉक ख़राब हो जाता है। तो हमने चैन लॉक भी, ये बता रहे हैं, हमने चैन लॉक डलवाया था लेकिन कुछ हल नहीं निकला। तो दोस्तों हमने इसका स्पॉकेट खोलने का सोचा क्योंकि स्पॉकेट की वजह से ज़्यादा आवाज़ करती है। तो दोस्तों ये इसका हमने क्लच कवर रिमूव कर दिया है, और इसको रिमूव करने के बाद दोस्तों ये इस तरह से हो जाएगा। अब दोस्तों उसको आप मैग्नेट खोलना होता है, मैग्नेट खोलने से ही तभी क्लच खुलेगा। आप सबसे पहले इसमें एक काम कीजिए, आपको लगाना पड़ेगा ये 19 नंबर का इसमें गुटका और हैंडल। दोस्तों इसमें कुछ फंसाना पड़ेगा क्योंकि ऐसा नहीं चलेगा, लॉक करना होगा। तो हमको इसमें एक पिलर लगाना होता है इसको खोलने के लिए, मैग्नेट पिलर होता है दोस्तों। मैग्नेट प्लेट को थोड़ा तो कसेंगे और एक चाबी की सहायता से इसको हल्का हल्का घुमाएंगे दोस्तों, और इसमें चैन में कुछ फंसा लेंगे, यानी कि इसको रोकने के लिए, सपोर्ट के लिए। और हल्के हाथ से, हल्का बहुत मामूली से, ज़्यादा जोर नहीं लगाना दोस्तों। और मैग्नेट को थोड़ा टाइट करेंगे जिसकी सहायता से। अब इसको टाइट करने के बाद इस पर हल्की सी चीज़ से चोट लगा देंगे दोस्तों। चोट मारने से मैग्नेट हल्के हल्के मारनी है, ज़्यादा तेज नहीं, कि मैग्नेट आसानी से बाहर निकल जाएगा क्योंकि इसमें पाइडर लगी होती है दोस्तों। तो ये हमारा मैग्नेट निकल चुका है दोस्तों। अब मैग्नेट खोलने के बाद इसका, इसमें जो नट होता है दोस्तों, उसको खोलना है। इसको खोलने के लिए इसमें हमें कुछ इसके इस अगले चैन में कुछ फंसाना होगा, यानी कि होजिंग, और इसके जिसमें चैन लगी होती है उसमें कुछ फंसाना होता है, कुछ भी फंसा सकते हैं। और इसको 32 नंबर की चाबी से खोल देंगे आप। खोलने के बाद आपको ये निकालना होगा, और ये क्लच प्लेटें निकाल रहे हैं दोस्तों। क्लच प्लेटें निकालनी होती हैं, सब क्लच प्लेटें आप बाहर रिमूव कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि आप क्लच प्लेटें खोलोगे तभी खुलेगा, ऐसे आप नहीं निकाल सकते। तो आप इस सहायता से क्लच प्लेटें निकाल सकते हैं दोस्तों। निकालने के बाद ये लॉक होता है, इसमें लॉक भी निकाल दें दोस्तों, आराम से निकल जाए, ईजिली निकल जाता है। निकलने के बाद अब इसको हमको बोल्ट खोलना होता है दोस्तों। इसमें बोल्ट लगा होता है, 13 नंबर के बोल्ट होते हैं, इसको खोल देना। चैन गाइड का बोल्ट होता है, इसको भी खोल देंगे हम। और खोलने के बाद दोस्तों ये निकल जाएगा इजीली दोस्तों। इसमें 4 बोल्ट होते हैं, चारों निकालने के बाद अब हम इसका होजिंग निकाल लेंगे बाहर को, और होजिंग सही करके टाइम लेंगे दोस्तों, क्योंकि वेता वेता नहीं जाना चाहिए इसमें। और इसको हम टांगने के बाद इसका जो ये होता है प्लस सेंटर, उसको खोलेंगे दोस्तों। इसको टांग लेंगे और इसका प्लस सेंटर खोलेंगे। इसका गुटका, यानी कि इस नंबर का एक गुटका लगा होता है, उसको लगा के हम इसका जो मैग्नेट है वो खोल देंगे, यानी कि आप प्लस सेंटर खोल देंगे दोस्तों। प्लस सेंटर पर हल्की हल्की चोट मारेंगे और ये इजीली खुल जाता है दोस्तों। खोलने के बाद इसमें कोई पिलर लगाने की ज़रूरत नहीं होती, ये ऐसे इजीली निकल जाता है दोस्तों। आप आसानी से इसको निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है दोस्तों। और ये खोलने के बाद अब हमको निकालना होता है दोस्तों, जिसका बोल्ट हाथ से निकाल लेंगे दोस्तों। और इसमें एक बार्सल होता है, इसको ऐसे ही खींच लेंगे दोस्तों, आराम से ये इजीली निकल जाता है दोस्तों। और अब इसमें जो बोल्ट लगे होते हैं, इसमें ये बोल्ट हम खोल लेंगे। 13 नंबर के बोल्ट होते हैं, हम खोल सकते हैं, इजीली खुल जाते हैं बोल्ट। बोल्टों को निकालने के बाद बोल्ट और होता है, इस नंबर का बोल्ट होता है साइड में, सील के बाद यहाँ सील होती है, उसके बाद से एक बोल्ट लगा होता है दोस्तों, उसको खोलना होता है। 3 बोल्ट के साथ एक बोल्ट और होता है। उसके बाद आपका कवर जो है इजीली निकल जाता है दोस्तों। आपको हम अभी दिखाएंगे कि कहाँ पर वो बोल्ट होता है। देखिए ये दिखाई दे रहे होंगे आपको वीडियो में साफ, ये बोल्ट आसानी से निकल जाते हैं दोस्तों। आपको कुछ नहीं करना, 13 नंबर का एक कोटी लेनी है, उसको आप निकाल सकते हैं। 3 पत्ती भी लगा होती है और बार्सल भी होते हैं। उसको निकालने के बाद आप ये जो 10 नंबर का बोल्ट है उसको निकालना होता है। ये एक गोटी से आप खोल सकते हैं 10 नंबर का बोल्ट। पुरानी गाड़ी में नहीं होता, लेकिन नई गाड़ी में 2005 में 4 में सब में होता है दोस्तों। 5 स्पीड है, सहायता से आप कवर निकाल सकते हैं दोस्तों आराम से। ये देख सकते हैं आप इजीली, ये कवर निकल चुका है इससे दोस्तों। और आपको स्टॉक का दीदार होने वाला है, निकलने वाला है कवर, ये निकल चुका है कवर दोस्तों। ये कवर निकाल दिया है, आप स्टॉक हालत देख सकते हैं। हम आपको स्टॉक दिखाएंगे इसका।
जो इसका पुराना स्पॉकेट है दोस्तों, तो चैन थोड़ी सी पीछे करनी होती है, चैन निकाल लेते हैं दोस्तों इस बाइक में से, चैन रिमूव कर लेते हैं दोस्तों। इसमें एक लॉक लगा होता है, उसको लॉक को आप पेचकस की सहायता से ऊपर कर सकते हैं। ये लॉक इसलिए होता है इसका बोल्ट ढीला भी रह जाए तो आप आसानी से इसको निकाल सकते हैं दोस्तों, यानी कि खुलता नहीं है दोस्तों, इसलिए नट लगा होता है। आप पेचकस की सहायता से इसको सीधा कर सकते हैं हल्के इजीली। और इसमें स्पॉकेट का पिलर आता है दोस्तों, एक पिलर की सहायता से आप इसमें रॉड फंसा कर इसको खोल सकते हैं दोस्तों। इसका एक पिलर होता है दोस्तों, आप इजीली इसको खोल सकते हैं। ये देखिए, इसमें एक राड फंसा लीजिए, यानी कि कोई भी गार्ड हो, और इस पर जो लगा के आपका कवर आसानी से खुल जाएगा। देखिए दोस्तों, बोल्ट इसका खुल गया है और इसका जो नट है वो खुल गया है। आपको दिखाते हैं दोस्तों कैसा है। ये इस पॉकेट की हालत कैसी हो चुकी है। अब ये निकाल लिया है हमने इस पॉकेट इसका बाहर। ये देखिए इस पॉकेट के क्या हालत हो गई दोस्तों। देखिए इसके दांतें पूरी तरह से मुड़ चुके हैं दोस्तों। और हम नया स्पॉकेट भी दिखाएंगे दोस्तों वो कैसा है। इसके ये देखिए नया स्पॉकेट है, ये खोला और ये स्पॉकेट लगा के चेक करा, ये ब्लूटूथ फिक्स आ रहा है दोस्तों। अब पुराना लगा के देखते हैं दोस्तों। ये स्पॉकेट थोड़ा लूज है, चल के लूज हो गया है, इसलिए ये स्पॉकेट हम नहीं लगाएंगे, हम नया यूज़ करेंगे दोस्तों। नया स्पॉकेट ये फिटिंग हो गया है दोस्तों।